मॉनिटर सेटिंग स्टैंड बाय मोड रे स्टैंड बाय मोड एक्टिवेटेड बुझे सिंबल बचुना अलार्म तो अलार्म एमडी PWBT वाइटल रेस्पिरेटरी ओना जो जो सिंबल ईटी कार्बन डाइऑक्साइड 60 ऑफ ऑन जो जो नोडे सिस्टम में बुझे वेंटिलेटर सेटिंग FiO2 फ्रैक्शन टाइडल वॉल्यूम ओना को रेस्पिरेटरी को फ्लोरेट को पी मैक्सिमम पीप को मेना बुझे फुल फॉर्म तो उन्ना बड़ा दरकार बा किंतु नोका को ऑपरेटा नुना टे तो अड़ी मारंग उतर बुझे तो नॉय टेन डाटा उनका डाटा जो तो डॉक्टर को बढ़ाया बुझे और डॉक्टर को पढ़ावा अब हबन बढ़ाया किंतु उन्ना दो नोआ डीप रे तो नोआ चला दरकार बा कना ना तो स्पेसिफिसिटी दरकार नोआ मीन वॉल्यूम ना एंड एक्सपायरेटरी ये टाइडल वॉल्यूम ये फ्लो पीक ना जो तो नोआ रे मॉनिटर ऑल बुझे तीना तीना रेंज रे तीना तीना चेक तहन रे कथा